नमस्कार, हलचल में आपका स्वागत है। सबसे पहले नजर डालते हैं अपने शहर और आसपास की हलचल पर। तरनतारन के पट्टी में दिन दिहाड़े पैसों के लेन देन को लेकर निहंग सिंह बानी में आए निहंगों ने तीन लोगों पर तेजधार हथियारों से किया हमला। एक की मौत, दो गंभीर घायल। जालंधर कमिश्नरेट पुलिस ने एक महिला की हुई हत्या के मामले को सुलझाया। आरोपी सौतेले भाई को किया गिरफ्तार। फिरोजपुर में जम्मू तवी एक्सप्रेस ट्रेन में बम की खबर मिलने से मचा हड़कंप। पुलिस व जीआरपी ने स्टेशन पर रोककर चलाया सर्च अभियान। हलचल विस्तार से। तरन तारण के पट्टी शहर में दिन दिहाड़े बड़ी वारदात को अंजाम देते हुए निहंग सिंह बानी में आए कुछ निहंगों द्वारा वार्ड नंबर 6 में एक व्यक्ति को तेजधार हथियारों से बुरी तरह से काट डाला गया, जिस कारण उसकी मौत हो गई जबकि दो लोग घायल हो गए। इस संबंध में जानकारी देते हुए पारिवारिक सदस्यों ने बताया कि दोपहर के समय निहंग सिंह बानी में आए निहंगों ने शम्मीपुरी के साथ पैसों के लेन देन को लेकर लड़ाई झगड़ा शुरू कर दिया, जिसके बाद तेजधार हथियारों से तीन लोगों को घायल कर दिया, जिन्हें पट्टी अस्पताल में भर्ती करवाया गया, जहां शम्मीपुरी की मौत हो गई जबकि करणपुरी और रोशनपुरी का इलाज चल रहा है। वहीं पारिवारिक सदस्यों ने बताया कि हमला करने वाले 7 लोग थे, इसलिए उन्होंने पुलिस प्रशासन से आरोपियों पर कार्रवाई करने की मांग की। तो वहीं मौके पर पहुंचे SHO थाना सिटी पट्टी जसपाल सिंह ने बताया कि कुछ व्यक्तियों का शम्मीपुरी के साथ पैसों का लेन देन है, जिसके चलते निहंगों की ओर से इस घटना को अंजाम दिया गया। तो वहीं जब SSP अश्विनी कपूर घटनास्थल पर पहुंचे तो पीड़ित परिवार और शहरवासियों ने प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी शुरू कर दी, जिसके चलते SSP मौका दिखे बगैर ही वहां से चले गए। ਘਰ ਆ ਗਏ ਨਿਹੰਗ ਪੈ ਗਏ ਆ ਤੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਬਾਹ ਵੱਢੀ ਆ। ਵੇਖੋ ਕੌਣ ਪਿਆ ਕੌਣ ਕਰੇ। ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਕੀ 5-6-7 ਸੱਤ ਨਿਹੰਗ ਸੱਤ ਨਿਹੰਗ ਆਏ ਜੀ। ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਨਾ ਕੌਣ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੋ ਬਟੋਏ ਦਾ। ਕੀ ਗੱਲ ਕੋਈ ਨੀ ਹੋਈ ਕਿਸੇ ਨਾਲ, ਕੋਈ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਹੈਗਾ ਸੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਿਹੰਗਾਂ ਨੂੰ ਘਲਾਤਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ। ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਗਿਆ ਬਾਹਰ ਚਾਹ ਪਾਣੀ ਪੀਓ, ਠੰਡੇ ਹੋ ਗਏ ਜਾਓ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨੀ ਗੀ। ਤੇ ਬਾਹਰ ਚਲੇ ਗਏ, ਬਾਹਰ ਕੱਢਦੇ ਰਹੇ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਬਾਹਰ ਆ ਗੁੱਟ ਵੱਢ ਦਿੱਤਾ ਉਹਦਾ ਨਿਹੰਗ ਨੂੰ। ਵੀਡੀਓਗ੍ਰਾਫਰੀ ਹੈਗੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਾਰੀ, ਤਰਪਾਨਾਂ ਮਾਰੀਆਂ ਡਾਕਟਰ ਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਜਿਹੜਾ ਅਜੇ ਤੀਕ ਨੀ ਵੜਿਆ, ਵੜਿਆ ਹੀ ਨੀ। ਕੋਈ ਡਾਕਟਰ ਨੀ ਹੈਗਾ ਇੱਥੋਂ ਦਾ, ਕਾਨੂੰਨੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕੋਈ ਨੀ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਅਮਨਪੁਰੀ ਹੈ ਜੀ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਚਾਚਾ ਜੀ ਹੈ ਸ਼ੰਮੀਪੁਰੀ। 7 ਨਿਹੰਗ ਆਏ ਆ ਵੀਰ ਜੀ, ਚੋਲੇ ਪਾ ਕੇ ਆਏ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਘਰੇ ਬੈਠੇ ਬਿਠਾਇਆ ਸੀਗਾ, ਬਹਿ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰੋ ਬਹਿ ਕੇ। ਕਿਸੇ ਨੇ ਨੀ ਮੰਨੀ, ਉਦੋਂ ਕਿਰਪਾਨਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਹਮਲਾ ਕਰਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦਾ ਵੇਖ ਲਓ, ਜਿੰਦਾ ਬੰਦਾ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਆ, ਚੰਗਾ ਬੜਾ। ਇੱਥੇ ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਬਲੀਡਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਰਹੀ, ਇਹ ਨੀ ਪੁੱਛਿਆ। ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਆਇਆ, ਤਰਲੇ ਚਲੋ ਆਏ, ਪਰ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੀ ਆਇਆ, ਹੁਣ ਵੀ ਹੈਗੇ ਆ। ਮਗਰ ਔਨ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ਼ ਚਾਹੀਦਾ, ਜੋ ਵੀ ਬਣਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ, ਜੋ ਵੀ ਨਿਹੰਗ ਜੋ ਵੀ ਆ। ਭਾਜੀ ਵੇਖੋ, ਸਾਡਾ ਤੇ ਫਿਰ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦਾ ਰਹਿਣਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਇੱਥੇ ਨਾ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਇਹ ਕਵਾਂਗੇ, ਉਲਟਾ ਸਾਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਵੱਢ ਦਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਖਾਲਿਸਤਾਨੀ ਆਇਆ ਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਬਸ ਇਹਨਾਂ ਜੋਗੇ। ਅੱਜ ਇਹਨੂੰ ਵੱਢਿਆ, ਕੱਲ ਨੂੰ ਸ਼ਹਿਰ ਚ ਗਏ ਹੋਰ ਨੂੰ ਵੱਢੂਗੇ। ਝਗੜੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕੋਈ ਨੀ ਆ, ਕਿ ਥਰਡ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਝਗੜਾ ਹੋਊ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਰੁਪਈਏ ਦਾ ਕੋਈ ਲੈਣ ਦੇਣ ਨੀ। ਇਹ ਸਿਰਫ ਖਾਊ ਯਾਰ ਆ, ਆਪਦੀਆਂ ਜੇਬਾਂ ਭਰਨ ਆਏ ਸੀ। 7 ਜਾਣੇ ਸੀ ਨੋਵਾ ਗੱਡੀ ਤੇ ਆਏ। ਇਹ ਨੀ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਨਿਹੰਗ ਇੱਕੋ ਜਿਹਾ, ਬਾਕੀ ਕਈ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਚੰਗੇ ਭਲੇ, ਮਗਰ ਇਹ ਟੂਟੀ ਨੰਗ ਚੋਲਾ ਪਾ ਕੇ ਨਸ਼ੇ ਛੱਡ ਕੇ ਚੋਲੇ ਪਾਲੇ ਆ, ਪੀਂਦੇ ਸਮੈਕਾਂ ਆ, ਤੇ ਚੋਲੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੁਝ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ। ਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਨੂੰ ਕਰਨਾ, ਤਿੰਨ ਜਾਣੇ ਇਹ ਸ਼ੰਮੀਪੁਰੀ ਜੀ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਇੱਕ ਮੈਂ ਅਮਨਪੁਰੀ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਖਮੀ ਆ, ਇੱਕ ਕਰਨਪੁਰੀ ਮੇਰਾ ਚਾਚੇ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਪੱਟੀ ਦੇ ਹੀ ਆ। ਬਾਕੀ ਵੀਡੀਓਗ੍ਰਾਫੀ ਹੋਈ ਸਾਡੇ ਘਰ ਲਾਗੇ ਜਾ ਕੇ, ਵੇਖ ਲਓ ਖੂਨ ਹੀ ਖੂਨ ਹੋਇਆ ਪਿਆ। ਦਕਾ ਘਰ ਘਰ ਆ ਕੇ ਪਏ, ਲੁੱਟਣ ਹੀ ਪਏ ਆ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਪਏ ਆ। ਅਸੀਂ ਇਨਸਾਫ਼ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ਼ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ, 7 ਦੇ 7 ਜਾਣਿਆਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ 302 ਦਾ ਪਰਚਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਅਸੀਂ ਯਾਰ ਕਰਨੇ ਜੀ,
ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਲਿਖਾਉਣ ਦੇ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਹਾਂਜੀ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਲਿਖਾਉਣ ਦੇ ਜੀ ਅੱਛਾ ਆਂਦੇ ਵਕੀਲ ਸੱਦਣਾ ਫਿਰ ਬਿਆਨ ਲਿਖਾਉਣਾ ਜੀ ਕੀ ਘਟਨਾ ਹੋਈ ਕੀ ਹੈ ਘਟਨਾ ਇਹ ਨਿਹੰਗ ਆਏ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਪੈਸਿਆਂ ਦਾ ਹੈਗਾ ਜੀ ਰਸੂਲ ਜੀ ਸਰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕੌਣ ਨਿਹੰਗ ਆਉਂਦੇ ਮੂਰੇ ਵਾਲੇ ਇੱਕ ਨਿਹੰਗ ਹੈਗਾ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਓਏ ਉਹ ਸੱਚਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਇੱਥੇ ਸਟਾਫ ਹੁੰਦਾ ਪਰਮਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸਾਨੂੰ ਲਖਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਵਾਸੀ ਬਟੋਆ ਤੇ ਇੱਕ ਹੈਗਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਿੰਘ ਇਹ ਹਾਲ ਉੱਥੇ ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿੰਦੇ ਡੇਰੇ ਤੇ ਜੀ ਜੇਲ੍ਹ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗੇ ਡੇਰਾ ਨਾਲ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਇਹਨਾਂ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਾਇਆ ਜਾਊਗਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਝਗੜੇ ਦਾ ਕਾਰਨ ਕੀ ਹੈ ਜੀ ਝਗੜੇ ਦਾ ਕਾਰਨ ਇਹ ਗੁੱਗਲ ਕਹੀ ਇਹਨਾਂ ਪੈਸੇ ਕਿਸੇ ਥਰਡ ਪਰਸਨ ਨੇ ਪਾਏ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਉਹਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਮੰਗਣੇ ਸੀ ਵੀ ਸਾਨੂੰ 1,75,000 ਦਿਓ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਕਿੰਨੇ ਸੀ 1,75,000 ਉਹਦੇ ਸੰਬੰਧ ਘਰੇ ਆਣ ਕੇ ਗੱਲ ਪੈ ਗਈ ਘਰੇ ਆ ਘਰੇ ਘਰੇ ਕਿੰਨੇ ਜਣੇ ਆਏ ਕਿੰਨੇ ਜਣੇ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਸੰਦਾਰ ਕਿਸੇ 7 ਜਣੇ ਦੱਸਦੇ ਜੀ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਏ ਕਿੰਨੇ ਜਣੇ ਆ 3 ਜਣੇ ਜੀ ਇੱਕ ਜਣੇ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ ਇੱਕ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ ਅਤੇ ਇੱਕ ਜਿਹਦੀ ਮੌਤ ਹੋਈ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਕੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਸ਼ਮੀ पुलिस कमिश्नरेट जालंधर स्वपन शर्मा की अगुवाई में पुलिस ने एक महिला की हत्या के मामले को सुलझाते हुए उसके सौतेले भाई को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं इस संबंध में जानकारी देते हुए स्वपन शर्मा ने बताया कि शिकायतकर्ता सोनू और फरीना ने शिकायत दर्ज करवाई थी कि उसकी बहन नीतू की शादी गुरचरण सिंह से हुई थी। पिछले 12-13 वर्षों से नीतू और गुरचरण सिंह जो कि गुरदीप सिंह के मकान में किराए पर रहते थे जालंधर की FCI कॉलोनी में रह रहे थे। गुरदीप सिंह एक सेवानिवृत्त फौजी है और करीब 3 वर्ष पहले गुरचरण सिंह उर्फ मिंटा नीतू को छोड़कर अपने गांव भवानीपुर कपूरथला चला गया था। तो ही उन्होंने बताया कि नीतू का सौतेला भाई विनय उर्फ गग्गी जो कि जालंधर के बस्ती गुजा का निवासी है अक्सर नीतू से मिलने आता था। उन्होंने कहा कि 23 जुलाई 2024 को सुबह 10 बजे के करीब नीतू की बहन को गुरदीप सिंह का फ़ोन आया जिसमें उसने बताया कि विनय उर्फ गग्गी ने नीतू को पीटा है। उन्होंने बताया कि गुरदीप सिंह नीतू को सिविल अस्पताल जालंधर ले गया जहां उसने स्वीकार किया कि उसने लकड़ी के डंडे से उसके सिर पर वार किए थे। नीतू ने भागने की कोशिश की लेकिन उसकी पीठ में चाकू से वार किया गया और फिर आरोपी मौके से फरार हो गया। तो वहीं दुर्भाग्यवश इस हमले के दौरान नीतू की मौत हो गई। इस संबंध में थाना डिवीजन नंबर 6 जालंधर में 25 जुलाई 2024 को मुकदमा दर्ज किया गया। आरोपी विनय उर्फ गग्गी को जालंधर की बस स्टैंड के पास से गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस ने हत्या में इस्तेमाल की गई लकड़ी के डंडे को भी बरामद कर लिया है। मामले की जाँच जारी है और पुलिस अन्य संभावित संदिग्धों की जाँच भी कर रही है। जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन रजनीश शर्मा की रिपोर्ट। ਸਾਡੇ ਕੋਲ 25 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆਈ ਸੀ 25 ਜੁਲਾਈ ਨੂੰ ਰੀਨਾ ਨਾਂ ਦੀ ਲੇਡੀ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਉਹਦੀ ਭੈਣ ਸੀ ਨੀਤੂ ਜਿਹੜੀ 15-16 ਸਾਲ ਤੋਂ ਮੈਰਿਡ ਸੀ ਪਰ ਹੁਣ 12-13 ਸਾਲ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਹਸਬੈਂਡ ਤੋਂ ਅੱਡ ਰਹਿ ਰਹੀ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਵਿਨੇ ਏਲੀਅਸ ਗੱਗੀ ਨਾਂ ਦਾ ਬੰਦਾ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਉਹਨੇ ਉਹਦੀ ਕੁੱਟਮਾਰ ਕਰੀ ਅਤੇ ਤਰਾਨੇ ਇਲਾਜ ਉਹਦੀ 25 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ ਜਿਹਦੇ 'ਤੇ ਥਾਣਾ ਡਿਵੀਜ਼ਨ 6 'ਚ ਅਸੀਂ ਮਰਡਰ 'ਚ ਮੁਕੱਦਮਾ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਮਿਤੀ 29 ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਮੁੱਖ ਦੋਸ਼ੀ ਸੀ ਮਰਡਰ ਦਾ ਵਿਨੇ ਏਲੀਅਸ ਗੱਗੀ ਉਹਨੂੰ ਅਰੈਸਟ ਕਰ ਲਿਆ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਸਰ ਇਸ 'ਤੇ ਮੁਲਜ਼ਮ 'ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਕੋਈ ਮਾਮਲਾ ਦਰਜ ਹੈ ਜੀ ਨਹੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਮਾਮਲਾ ਹਜੇ ਤੱਕ ਨੋਟਿਸ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਬਾਕੀ ਚੈੱਕ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। जम्मू तवी एक्सप्रेस जो कि फिरोजपुर से जा रही थी इस दौरान फोन द्वारा रेलवे विभाग को सूचना मिली कि जम्मू तवी एक्सप्रेस ट्रेन में बम रखा हुआ है जिसके बाद जिला की पुलिस को सूचित किया गया। तो वहीं पंजाब पुलिस और GRP द्वारा तेजी से हरकत कर ट्रेन को रोका गया। इस मौके पर SSP सौम्या मिश्रा ने बताया कि रेलवे कंट्रोल रूम में किसी अज्ञात व्यक्ति ने फोन द्वारा सूचना दी थी कि जम्मू तवी ट्रेन में बम रखा हुआ है। उन्होंने बताया कि GRP और पंजाब पुलिस मौके पर पहुंची और सारी ट्रेन की तलाशी ली गई। ये तलाशी अभियान 6 घंटों तक चला और उसके बाद यात्रियों को ट्रेन में बैठाकर ट्रेन को रवाना किया गया। उन्होंने बताया कि आने वाले फ़ोन को ट्रेस किया गया जो कि पश्चिमी बंगाल से किया गया था और फ़ोन करने वाले व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया गया है। फिलहाल उक्त व्यक्ति से पूछताछ की जा रही है। फिरोजपुर से हलचल के लिए मंजीत सिंह की रिपोर्ट। जम्मू से आए थे हम जाएंगे जोधपुर। कितने घंटे यहाँ पे वेट करनी पड़ी? यहाँ पे हमको करीबन 4-5 घंटे हो गए। अब फाइनली आपको क्या बोला गया? हमको तो अभी कुछ बोला नहीं गया है, बस अब बस ट्रेन में बोर्ड करवा रहे
पहले ट्रेन से बाहर निकाला था सुबह 4 घंटे पहले। हाँ जी हाँ जी। अब ट्रेन में बिठा रहे हैं। हाँ जी। गर्मी कितनी है? हाँ गर्मी तो सर है, बहुत बुरा हाल हुआ। हाँ। सुविधाएं मिली आपको यहाँ? हाँ जी सुविधाएं मिली। क्या नाम है सर आपका? मेरा नाम मीत है। मेरा नाम आदित्य। तब आपको गाड़ी में बिठा रहे हैं? हाँ। पहले कितनी देर हो गया आपको बाहर? लगभग 7 बजे से अपन बाहर थे। काफी परेशानी आ रही थी? परेशानी तो आ ही रही थी, बाहर गर्मी इतना है आप देख सकते हैं। तो कोई सुविधा मिली यहाँ से? हाँ मिली सुविधा, अच्छा गाँव वाले ने अच्छा पानी। आपको क्या गाड़ी में बैठने उतार? हाँ ठीक लग रहा है। हाँ अब अच्छा तो लग रहा है। क्या नाम है आपका? आदित्य महाराज। आज अर्ली मॉर्निंग सानू GRP वालों साढ़े जो लोकल कंट्रोल रूम है फिरोजपुर का वो सूचना आई थी, एक कॉल दी और बाद इमीजिएटली GRP RPF के लोकल पुलिस एक्शन चाहते हुए उन्होंने पूरा एरिया कॉर्डन किया सर्च किया। साड़ी जिहड़ी स्पैशलाइज टीम है जिहड़ी बठिंडा जलंधर रूरल ते लुधियाना से आई सी वह भी इत्थे मौजूद ने ते नाल नाल BSF दे भी काफ़ी मदद की साड़ी ते जिहड़े लोकल बंदे उन्होंने भी मदद की। इस तो बाद इन्वेस्टिगेशन फ्रंट च भी असी कामयाब रहे ने, वह जिहड़ा बंदा सीगा उहदी कॉल असी ट्रेस की ते वह वैसट बंगाल की पाई गई। उस तो बाद वैसट बंगाल की लोकल पुलिस उन्होंने जो जिले की पुलिस है GRP की पुलिस है उन्होंने कॉन्टैक्ट करके असी उस बंदे डिटेन करने से सफल होए ने। हुणे वो बंदा वैसट बंगाल पुलिस के कोल डिटेन्ड है, उसकी पूछगिछ चल रही ने ते नाल नाल असी कोशिश इत्थे भी कर रहे हैं कि जेडे साडे पैसेंजर्स है ट्रेन के और जी ट्रेन की चैकिंग है वो भी जल्द तो जल्द खत्म हो जाए। ये वो बात मानना है कि ये कॉल फेक की है? देखिए हुणे ये पूछगिछ चल रही ने, वेस्ट बंगाल पुलिस ने उन्हें डिटेन कर लिया, ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है। इमीजिएटली विद इन एन आवर हमने जब उसकी कॉल नू ट्रेस किया उसके बाद फिरोजपुर पुलिस ने मेहनत नाल लगन नाल उसकी वेस्ट बंगाल ने अपने काउंटर पार्ट्स नू कॉन्टैक्ट करके उसको डिटेन कर लिया है। एज ऑफ नाउ उसकी पूछगिछ चल रही है, जो भी सामने आएगा तो असं जरूर रहा। हाँ जी साढ़े नाल डिप्टी SP GRP के भी मौजूद ने, RPF के भी हमारे ऑफिसर्स मौजूद ने। हुणे असी जिहड़े भी उसकी लीगल फॉर्मैलिटीज है FIR वगैरह वो सारा कुछ कर रहे हैं, एवरी लीगल फॉर्मैलिटी। बंगाल के किस शहर तो पकड़े गए? बंगाल के जिहड़ी डिस्ट्रिक्ट है साउथ 24 परगना। हाँ जी उत्थे जिहड़े SSP है ते लोकल पुलिस है उन्होंने साडी काफी मदद की है ते हुणे उन्हें डिटेन किया गया। कितनी देर बाद मैं मिल सकती हूं? देखिए ये तो हुणे जिहड़ी चैकिंग है मैंने तुहानू दस्या, हुण 4 डॉग स्क्वाड एंड 3 जिहड़ी BDS टीम से साडे नाल मौजूद है। साडे कोल पुलिस दी नफरी फिरोजपुर जिले दी फरीदकोट दी ते मोगा डिस्ट्रिक्ट की भी मौजूद ने। असी कोशिश कर रहे हैं जल्द तो जल्द हो और पैसेंजर्स नू भी राहत रहे। जालंधर की स्पेशल टास्क फोर्स ने एक बड़ी कामयाबी हासिल करते हुए शहर में नशा तस्करी के खिलाफ चलाई गई एक विशेष अभियान में 2 व्यक्तियों को गिरफ्तार किया है। यह कार्रवाई गुप्त सूचना के आधार पर की गई थी जिसके तहत SDF ने 353 ग्राम हेरोइन को के साथ 2 लोगों को पकड़ा तो वहीं गिरफ्तार किए गए 2 आरोपी जालंधर के रहने वाले हैं। उनके पास से बरामद की गई हेरोइन की मात्रा 353 ग्राम है जिसकी अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कीमत 2 करोड़ रुपयों से अधिक आंकी जा रही है। ये मात्रा इतनी बड़ी है कि इसे एक गंभीर अपराध माना जा रहा है। इस दौरान SDF के सब इंस्पेक्टर परवीन सिंह ने जानकारी देते हुए कहा कि इस ऑपरेशन को सफलतापूर्वक अंजाम देने के लिए एक विशेष टीम का गठन किया गया था जो कि गुप्त सूचना पर आधारित थी। वहीं उन्होंने कहा कि वे इस मामले की गहनता से जांच करेंगी और आरोपियों का अधिकतम रिमांड लेने की कोशिश भी करेंगी ताकि ये पता लगाया जा सके कि वे किसी बड़े गिरोह की सदस्य के रूप में काम कर रही हैं या नहीं। तो वहीं SDF की टीम ये सुनिश्चित कर रही है कि इस मामले में कोई भी महत्वपूर्ण सुराग ना छूटे। SDF की प्राथमिकता है कि वे आरोपियों के नेटवर्क का पता लगाए और यह सुनिश्चित करे कि इस प्रकार की अवैध गतिविधियों पर पूरी तरह से रोक लगाई जा सके। इस कार्रवाई से यह स्पष्ट होता है कि जालंधर पुलिस नशा तस्करी के खिलाफ कठोर कदम उठा रही है और शहर में नशे के कारोबार पर लगाम लगाने के लिए प्रतिबद्ध है। जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन रजनीश शर्मा की रिपोर्ट। साढ़े ASI अमन सिंह अमनदीप सिंह इतने प्यूरो मॉल के लागे खड़े थे जिन्हें मुखबर ने इतलाह दी कि जो 2 महीने नौजवान है प्यूरो मॉल के बिल्कुल सामने डिजायर गड्डी बैठे है हैरोइन बेचन का ये धंधा धंधा करते हैं तो इन्हें राउंड अप करके तो इन्हों पासों जोड़े हैरोइन वगैरह बरामद हो सकती है या होर नशीला पदार्थ। मौके पर ASI अमनदीप सिंह ने रोकया, रोकने तो बाद मैं मौके पर पहुंचा, पहुँच के कार्रवाई लिया अमल में। उस तो बाद DSP साहब ने मौके पर बुलाया श्री योगेश कुमार SDF जलंधर है तो उन्होंने हाजिरी में इन्हों की कार की तलाशी की। इन्हों पासों तो कुछ नहीं बरामद होया पर इन्हों की कार के 353 ग्राम हैरोइन जी मिली है तो बाकी पता करते कितों लैके आए हैं, कितने इन्हें देने जाना सीगा।
ਹਾਂ ਜੀ, ਨਾਮ ਉਹ ਸਾਹਿਲ ਹੈ, ਇੱਕ ਦਾ ਨਾਂ ਇੱਕ ਦਾ ਰਾਜਵੀਰ ਹੈ, ਦੋਨੋਂ ਫੁੱਲੜੀਵਾਲ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਜਲੰਧਰ ਦੇ। ਸਰ ਇਨਪੁੱਟ ਕੀ ਮਿਲੀ ਸੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ? ਇਹ ਮੁਖਰ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਜੀ ਸਾਨੂੰ, ਉਹ ਚਲੋ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਮੁਖਰ ਦਾ। ਕੀਮਤ ਤੁਸੀਂ ਲਾ ਲੋ ਸਵਾ ਕੁ 2 ਕਰੋੜ ਦੇ ਲਾਗੇ ਛਾਗੇ ਹੋਗੀ। ਕੀ ਨਾਮ ਸਰ, ਕੀ ਰੈਂਕ ਆਪਣਾ? ਐਸਆਈ ਪ੍ਰਵੀਨ ਸਿੰਘ, ਐਸਟੀਐਫ ਜਲੰਧਰ। राज्य में भ्रष्टाचार के खिलाफ चलाई गई मुहिम के तहत पंजाब विजिलेंस ब्यूरो ने नगर कौंसिल तरन तारण में तैनात क्लर्क वीरेंद्र पाल उर्फ विक्की को 10,000 रुपये रिश्वत लेते रंगे हाथों काबू किया। इस संबंध में जानकारी देते हुए विजिलेंस ब्यूरो के अधिकारी ने बताया कि उक्त आरोपी को सुखदेव सिंह निवासी गाँव बलीपुर जिला तरन तारण द्वारा दर्ज करवाई गई शिकायत के आधार पर गिरफ्तार किया गया है। उन्होंने बताया कि शिकायतकर्ता ने विजिलेंस ब्यूरो के पास पहुंचकर आरोप लगाया था कि उसके होटल में बिजली का मीटर लगवाने के लिए एनओसी जारी करने के बदले उक्त आरोपी क्लर्क ने उससे 33,000 रुपयों की रिश्वत की मांग की थी। उन्होंने बताया कि प्राथमिक जांच के बाद विजिलेंस ब्यूरो की टीम ने जाल बिछाकर आरोपी क्लर्क को 2 सरकारी गवाहों की मौजूदगी में शिकायतकर्ता से 10,000 रुपयों की रिश्वत लेते रंगे हाथों काबू कर लिया। उन्होंने कहा कि आरोपी को अदालत में पेश कर 2 दिन का पुलिस रिमांड हासिल किया गया है ताकि आरोपी से आगे की पूछताछ की जा सके। 2-8 पेश करना पूछताछ जी सर, 2-8 दोबारा कोर्ट पेश कर। सर एक व्यक्ति मिलता है जो सुखदेव सिंह ने दी थी, तो उन्होंने दसा कि काफ़ी पैसे बेचारे मंगे गए थे पहला 33,000 रुपये की मांग की थी जी, 10,000 रुपये उन्होंने जो अच्छा जी। तो सर जो विजिलेंस सर मुख्यमंत्री आदेश है कि इन्हों की जांच भी होगी बाद में जी? बिल्कुल बिल्कुल। सर कितना रिमांड है सर, प्लीज थोड़ा जा? 2 दिन का रिमांड है। जालंधर कमिश्नरेट पुलिस ने अपनी बहू पर दबाव डालकर उसे खुदकुशी के लिए मजबूर करने के आरोप में 3 आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इस संबंध में जानकारी देते हुए ज्वाइंट पुलिस कमिश्नर संदीप शर्मा ने बताया कि वंदना देवी निवासी बाठिया वाला मोहल्ला धूपीघाट रोड ने शिकायत दी थी कि उसकी लड़की सुनैना का विवाह भरत अटवाल उर्फ जोली पुत्र शुभारम निवासी मोहल्ला नंबर 30 जालंधर छावनी से 8 महीने पहले हुई थी। उसने बताया कि विवाह के बाद सुनैना के ससुराल परिवार ने दहेज की मांग शुरू कर दी और उसे तंग परेशान करना शुरू कर दिया, जिसके चलते सुनैना ने पंखे के साथ फंदा लगाकर आत्महत्या कर ली। इसके बाद पुलिस ने मृतका के पति, सास, ससुर व ननदों पर मामला दर्ज कर दिया, जिसके चलते पुलिस ने मृतका के ससुर, सास और ननद को गिरफ्तार कर लिया और बाकी आरोपियों की तलाश में छापेमारी की जा रही है। वहीं उन्होंने कहा कि पकड़े गए आरोपियों पर मामला दर्ज कर आगे की पूछताछ की जा रही है। जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन रजनीश शर्मा की रिपोर्ट। एक लड़की की डेथ हुई थी जी, जस्ट आफ्टर मैरिज, 4 महीने का ब्याह सीगा उसका, उसके बाद उसकी डेथ हो गई थी। तो वह इन्फॉर्मेशन आते लड़की के पेरेंट्स की स्टेटमेंट से डॉरी डेथ का परचा दर्ज किया गया सी। उस दे विच उहदे इन-लॉज ने जिहड़े 3 इंपॉर्टेंट मैंबर सीगे उहदे च अक्यूज्ड, उन्होंने गिरफ्तार किया गया, जिहदे विच फादर इन लॉ, मदर इन लॉ और सिस्टर इन लॉ जिहड़ी हैगी है उहदी लड़की दी, वो शामिल है और बाकी दोषियों की भाल जारी है। प्राइमरीली इन्नी इनपुट हैगी है जी साडे कोल। इल्जाम लगाना तो बड़ा आसान काम है जी, वह तो थोड़े उत्ते भी किसी उत्ते भी लगाया जा सकता, वो तो कोई वो नहीं है। गल तो यह है भी जेडे बंदे फैमिली मैंबर बाकी ने जिन्हों का नाम FIR च नहीं है, उन्हों तो पूछगिछ तो पुलिस कर ही सकती है ना, जो किसी को कोई बुला के पूछगिछ की तो सू टॉर्चर करता, सू करता तो कोई प्रूफ करे जी टॉर्चर किया तो ਇਹ ਕੈਨ ਗੋ ਟੂ ਪੁਲਿਸ ਹਸਪੀਟਲ ਐਂਡ ਗੈਟ ਐਮ ਐਲ ਲੈਟਰ। ਸਰ ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਦੇ FIR ਲਾਂਚ ਹੋਈ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਅਰੈਸਟ ਕੀਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਦੱਸ ਦਿਓ ਜੀ? ਜਿਹੜੇ ਅਰੈਸਟ ਕੀਤੇ ਆ ਜੀ, ਉਹ ਸ਼ੋਭਾ ਰਾਮ ਹੈ ਜੀ ਫਾਦਰ ਇਨ ਲਾ, ਬੇਬੀ ਹੈ ਮਦਰ ਇਨ ਲਾ ਤੇ ਮੋਨਿਕਾ ਹੈ ਸਿਸਟਰ ਇਨ ਲਾ। ਲੜਕੀ ਇਹ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਾਊਂਡ ਅਪ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਪੁੱਛਗਿੱਛ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਅਰੈਸਟ ਪਾਈ ਤੇ ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਲਿਆ। ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਦੇ FIR ਸੀਗੇ? ਟੋਟਲ 7 ਜਣਿਆਂ ਤੇ ਆਫ ਹੈ। ਟੋਟਲ ਕਿੰਨੇ ਅਰੈਸਟ ਹੋ ਗਏ ਆ? 3 ਅਰੈਸਟ ਹੋ ਗਏ। ਸਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਣਿਆ ਨਾ ਇਹ ਜੋ ਪਰਿਵਾਰ ਆ ਉਹਨੂੰ ਰੰਗ ਦੇਣਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਵੀ ਆਤਮ ਹੱਤਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਇਹ
ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਇਹ ਤਫਤੀਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏਗਾ ਜਦੋਂ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਹੋਏਗਾ ਡਿਟੇਲ ਸਾਰੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏਗੀ ਉਸ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ ਰਿਪੋਰਟ ਤੇ ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਕੌਜ਼ ਆਫ ਡੈਥ ਹਾਲੇ ਉਹ ਫਾਈਨਲ ਕਰੇਂਗੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਕੁਛ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਕੋਈ ਕਾਰ ਵਗੈਰਾ ਮੰਗ ਰਹੇ ਸੀ ਐਂਡ ਐਕਸਟਰਾ ਮੈਰਿਟਲ ਅਫੇਅਰ ਸੀਗਾ ਲੜਕੇ ਦਾ ਦੋਨੋਂ ਕੌਜ਼ਿਸ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਇਹ ਹੋਇਆ देश के जाने माने और प्रतिष्ठित समाचार पत्र दैनिक सवेरा ने अपनी बहुप्रतिष्ठित फेस्टिवल धमाका सीजन 3 स्कीम का मेगा लकी ड्रॉ निकाला। इस उपलक्ष्य में शहर के AGI इन होटल में भव्य समारोह का आयोजन किया गया। ये समारोह दैनिक सवेरा के मुख्य संपादक शीतल विज की अध्यक्षता में आयोजित हुआ। इस मौके पर विधायक रमन अरोड़ा, विधायक महेंद्र भगत ने मुख्य मेहमान के रूप में शामिल होकर समारोह की शोभा बढ़ाई। इस समारोह में जालंधर के जाने माने उद्योगपति, डॉक्टर, शिक्षाविद, कारोबारी और अलग अलग व्यापारिक प्रतिष्ठानों के मालिक भी विशेष तौर पर मौजूद रहे। तो वहीं इस कार्यक्रम का शुभारंभ दैनिक सवेरा के मुख्य संपादक शीतल विज, विधायक रमन अरोड़ा, उद्योगपति सुदर्शन शर्मा, सुरेश शर्मा, बलराम कपूर, चरणजीत सिंह चन्नी, डॉक्टर रणबीर सिंह, उद्योगपति गुरशरण सिंह, अरविंद घई, दिनेश शर्मा, डॉक्टर SPS ग्रोवर, आप नेता दीपक बाली ने दीप प्रज्वलित करके समारोह में दैनिक सवेरा की डायरेक्टर वाणी विज, संयुक्त संपादक सिदेश विज, डायरेक्टर नेहा विज भी विशेष रूप से मौजूद रहीं। इस दौरान मंच संचालन प्रोफेसर विपिन झांझी ने किया। इस बीच मुख्य मेहमानों और गणमान्यों ने श्री विज, डायरेक्टर वाणी विज की उपस्थिति में लकी ड्रॉ निकाली। इस मौके पर दैनिक सवेरा के मुख्य संपादक शीतल विज ने मेगा लकी ड्रॉ के भाग्यशाली विजेताओं को मुबारकबाद भी दी और साथ ही समारोह को सफल बनाने में अभूतपूर्व योगदान रखने में सभी का दिल की गहराइयों से धन्यवाद व्यक्त किया। जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन सुदेश भगत की रिपोर्ट। Sare ga re re sa, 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 sare ga re re sa
गली गली घूमे दिल तुझे ढूंढे तेरे बिना कैसे लगन लागे दुखों की लगन लागे ਕਾਰਜਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦਾ ਸੀ ਪਰ ਬਾਊ ਜੀ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਕੁ ਆਪਣੀ ਅਖਬਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਮਕਾਇਆ ਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸੰਯੋਜਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮਜਬੂਰ ਹੋਣਾ ਪਿਆ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟਿਕਟ ਦਿੱਤੀ। ਇਹ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੈ ਇਹ ਦੈਨਿਕ ਸਵੇਰਾ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਹੈ ਔਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਲੋਗਨ ਹੈ ਅੰਧੇਰੇ ਤੋਂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦਿਓ। ਵਾਕਿਆ ਬਾਊ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਬਹੁਤ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਫੈਲਾਇਆ ਵਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪੂਰੇ ਭਾਰਤ ਵੱਲੋਂ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਇਹ ਅਖਬਾਰ ਕੋਈ ਜਲੰਧਰ ਦੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਈ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਈ ਪੂਰੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਦੇਸ਼ ਵਾਸੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਦਿਲ ਦੀ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਭਾਅ ਜੀ ਔਰ ਵਾਕਈ ਇੱਕ ਤੁਸੀਂ ਮਿਸਾਲ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਵੀ ਜੇ ਹੌਸਲਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਪਹਾੜਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਟਕਰਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਅੱਜ ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨਹੀਂ ਪੂਰੇ ਵਿਸ਼ਵ ਦੇ ਲੋਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਊ ਜੀ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਬਾਊ ਜੀ ਵੀ ਐਵੇਂ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਦਮ ਹੋਵੇ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਬਾਊ ਜੀ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬਾਊ ਜੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਇਸ ਨਿਮਾਣੇ ਜੇ ਨੂੰ ਇਸ ਕਾਬਲ ਬਣਾਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਟੇਜ ਔਰ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਬਰਾਬਰ ਭਾਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸਟੇਜ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਦੀ ਗਹਿਰਾਈ ਨਾਲ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਭਾਅ ਜੀ ਜੈ। ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਭਰਾਓ ਅੱਜ ਦਾ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਮੌਕਾ ਹੈ ਕਿ ਦੈਨਿਕ ਸਵੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਅੱਜ ਜਿਸ ਮੁਕਾਮ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਹੋਇਆ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਣਾ ਵਾਕਈ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਲ ਸੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹਿੰਮਤ ਨਹੀਂ ਹਾਰੀ ਔਰ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਹਿਯੋਗ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਰਹੇ ਆਪਣਾ ਉਹ ਵੀ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇਣਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਿਰਫ ਕੰਮ 'ਚ ਲੱਗ ਗਏ ਲੇਕਿਨ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਸਹਿਯੋਗ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਰਹੇ ਔਰ ਵੱਡੇ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਭ ਨਾਲ ਮਾਂ ਨਾਲ ਵਾਹ ਮਿਲਾ ਕੇ ਖੜ੍ਹੇ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਤਰੱਕੀ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਰੇ ਦਿਨ ਦੁਗਣੀ ਰਾਤ ਚੌਗਣੀ ਅਖਬਾਰ ਤਰੱਕੀ ਕਰੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ ਸ਼ੁਭਕਾਮਨਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਡਾ ਵੱਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹਰ ਸਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਦੂਸਰਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਜੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤਰੱਕੀ ਕਰਨੀ ਹੈ
तो शीतल बिज जी देख लिया। मैं शीतल बिज जी 1980 तो जुड़िया, मैं वह भी वेला याद है जो उतो आस्ट्रेलिया तो मशीन लैके आए थे, इन्होंने फर बनाई फिर कंबल बनाए, फिर कि फर जी इन्होंने नाम बड़ा कमा लिया, जो इन्होंने वो फर जी बनाई वो इदा लगे कि नैचुरल, और भीड़ ही पै गई, वो जैकट इदा बिकदियां सी, मतलब आई कांट टेल यू। तो मैं एक गल देख रहा कि सर ने जिनी भी तरक्की की जिंदगी जिस चीज़ से हाथ पाया एदा मतलब कि हाथ पाने का मतलब यह नहीं होंगे कि काम कर लिया सोच लिया, सोचा नहीं मैं ठान लिया, तो सफलता पानी पानी है। तो बाकी भाई साहब धार्मिक ने, माता राणी का नाँ हर रोज नाल रखते रहते हैं, तो मेरिया बहुत बहुत सारे परिवार की शुभकामनाएं, बहुत अच्छा लगे सर, थैंक यू। तुसी साडे नाल सांझा शाम नूं सारी सांझी कीती, सारे डिस्टिंग्विश गैसट मैं नहीं कहूँगी, मेरा परिवार है। शीतल जी ने 2011 दे विच अखबार शुरू की, बड़े उतार चढ़ाव आए, सब ने डीमोरलाइज भी कईयां ने किया कि सिर्फ थोड़ी देर लई है उस तो बाद कुछ नहीं चलना, लेकिन उन्हां दी लगन उन्हां दा अंबिशन आज सारा शो कर रहा। साडा सारा परिवार माता राणी की कृपा नाल असी हर बंदे नूं खुश करन लई, साडे रिपोर्टर्स विदाउट योर सपोर्ट, विदाउट जड़े भी अज बंदे इत्थे आए है उन्हां दी सपोर्ट तो बगैर असी कुछ नहीं है। असी अगे भी चाहते हैं कि तुसी सानू प्यार दिओ, सानू सपोर्ट करो, और जिन्ना ये अपना पंजाब च है ये अगे भी अखबार जाए, लंदन तक अखबार जाए। थैंक यू सो मच, और प्लीज़ खाना खा के प्रसाद खा के जाना। पर मैं थोड़ा जहा ये कहूँगी, मेरे सारे भरा मेरे वड्डे वीर इत्थे बैठे ने, थोड़ी थोड़ी ब्लैसिंग्स वो प्लीज़ अज के दिन दे के जान। थैंक यू जी, जय माता दी। मेरे को अल्फाज नहीं है, मेरे सामने बैठे साडे भाई साहब सुदर्शन शर्मा जी, उन्होंने भी साडे भरा बहुत सुरेश जी मल्होत्रा साहब, कई साहब दुआ साहब, बाकी जिन्हों का धन्यवाद करा जी, अज इस मुकाम पर पहुंचा के इन्हों का बहुत बड़ा हाथ है। मैं कई साहब मिसिस के मैं सुनता रहना, देखो इन्ना धार्मिक सारे का आशीर्वाद नाल असी अज इतने अखबार पहुंची है। और मैं कभी भी जो देवी तला मंदिर हॉस्पिटल का निर्माण होने लगा सी, मैं याद है मैं घर गया बाबू जी को, साढ़े स्वर्गीय भजे हरबंस लाल शर्मा जी माता जी, तो उद्घाटन उन्होंने को करवाना सी, तो उन्होंने चैक बुक रखती मोहरे, कहते आप ही भर लै, तो अद्धा घंटा इस कसम कस ड्राइंग रूम में बैठे रहे, माल रूम कि भरीए, मैं कह बाबू जी तुम भरो, तो माता जी कह नहीं तू भर, तो मैं मेरे को शब्द नहीं है कि मैं सारे का कि धनवाद करा, पर मैं तय गहराइया तो थोड़ा बहुत बहुत धनवादी हाँ। उम्मीद रखना कि इस तरह थोड़ा आशीर्वाद हमेशा साढ़े परिवार से साढ़े सिर पर रहे, क्योंकि तुम भी साढ़ा परिवार हो। जय माता। सेंट सोल्जर इलीट कॉन्वेंट स्कूल छंडियाला गुरु में शहीद ऊधम सिंह का शहीदी दिवस भक्ति भावना के साथ मनाया गया। शहीद ऊधम सिंह को भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में सबसे सम्मानित स्वतंत्रता सेनानी में से एक माना जाता है। जलियांवाला बाग की घटना का बदला लेने के लिए क्रांतिकारी नेता शहीद ऊधम सिंह ने 1940 में लंदन में माइकल ओडवायर को मार दिया था। इस बहादुर स्वतंत्रता सेनानी को भारत की आज़ादी के लिए लगते हुए छोटी उम्र में ही फांसी दे दी गई थी। इस मौके पर स्कूल के डायरेक्टर डॉक्टर मंगल सिंह किशनपुरी ने विद्यार्थियों को संबोधित करते हुए आज़ादी के योद्धाओं की कुर्बानियों को याद करने एक जीवन बसर करने के लिए कहा। इस अवसर पर स्कूल प्रिंसिपल अमरप्रीत कौर, वाइस प्रिंसिपल गुरप्रीत कौर, शिल्पा शर्मा, नीलाक्षी गुप्ता, कोऑर्डिनेटर प्रियंका शर्मा सहित समूह स्टाफ और बच्चे भी उपस्थित रहे। जंडियाला गुरु से हलचल के लिए अश्विनी शर्मा की रिपोर्ट। जनरल डवैर का बदला इंग्लैंड में जाके लिया, जिन्होंने जलियाँ बाग इन्हें बलिदान किया, और इन्हों की बदौलत अच्छ अभी याद है, सा नौजवान जोड़ा वो याद है और वो खुले वाज करता है।
बट जी गुलामी होंगी है वो उन्होंने लोगों को पता है जिन्होंने गुलामी सही है कि गुलाम होना बहुत सब तो बुरा काम गुलाम होना इस करके साड़ी हिंदुस्तान की गुलामी नहीं है जड़ा बढ़ने वास्ते जिनी कुर्बानी ऊधम सिंह ने की है और जिन्ना हिंदुस्तानी का सिर ऊधम सिंह ने किया वो इतिहास के सब तो उपर लिखा गया है इस करके सेंट जोसेफ के बच्चे स्टाफ उस महान चीज अज श्रद्धांजलि भेंट कर रहा है कि साढ़े दिलों की धड़कन है क्योंकि असी सारा हिंदुस्तान इन्हां दी जिहड़ी जिती कुर्बानी है उन्हों कभी नहीं भुल सकता तो सारे मेरे कोलों अमृतसर के अलेक्जेंडर स्कूल में ट्रैफिक पुलिस द्वारा जो नए कानून बने हैं उसके बाद ही और 18 वर्ष से कम उम्र के बच्चे जो कोई भी वाहन चलाते हैं उन्हें व उनके अभिभावकों को स्कूल बुलाकर उनके साथ मीटिंग की गई और उन्हें इसके बारे में जागरूक किया गया। इस दौरान ट्रैफिक पुलिस के अधिकारी दलजीत सिंह ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि जो नए कानून बने हैं उनके मुताबिक 149 और 199 बी में जो सुधार हुआ है उस संबंध में उनके द्वारा स्कूल में सेमिनार लगाया गया है जिसके चलते अलग अलग स्कूलों के प्रिंसिपल और अभिभावक के साथ मीटिंग करवाकर उन्हें अवगत करवाया जा रहा है और बच्चों को इन कानूनों के प्रति जागरूक किया जा रहा है। अमृतसर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट। मैं प्रिंसिपल अलेक्जेंडर स्कूल मिसेस सुमन इंगल्स और आज हमारे यहाँ हमने एक सेमिनार अरेंज कराया जिसमें पेरेंट्स अच्छे नंबर में पेरेंट्स एंड हमारे सीनियर स्टूडेंट्स क्लास 8, 9, 10, 11, 12 ने पार्टिसिपेट किया। इस सेमिनार में जो ट्रैफिक इंचार्ज मिस्टर दलजीत सिंह और उनकी टीम है उन्होंने बच्चों को और पेरेंट्स को अवेयर कराया कि ये नया कानून क्या है और उसके क्या क्या कॉन्सिक्वेंसेज हैं ये सब बच्चों को और पेरेंट्स को पता लगा और पेरेंट्स एंड बच्चे सबने इसको पॉजिटिवली एक्सेप्ट किया। सेकेंडली उन्होंने ये बहुत इंपॉर्टेंट बात बताई कि अगर कोई बच्चा हर्ट हो गया या कोई पर्सन हर्ट हो गया रोड में कोई प्रॉब्लम है तो उसको हमको हेल्प करनी चाहिए और वो हेल्प करने के लिए हम हमें रिवॉर्ड किया जाएगा। तो ये बच्चों के लिए और पेरेंट्स के लिए और स्कूल के लिए एक बड़ी बात कही गई है। तो बच्चे ये नया कानून को फॉलो करने का पेरेंट्स ने नए कानून को फॉलो करने का प्रॉमिस किया है। यहाँ पर हमारे स्कूल का मोटो है बाय लव समवन अनदर। तो हमने अपने बच्चों को हमेशा सिखाया है कि प्यार के साथ सारी सोसाइटी को अपने सर्व करना है। जैसे मैम मॉर्निंग टाइम देखा गया अभी इस स्कूल में भी काफ़ी बच्चे आए हैं जो 18 ईयर से नीचे हैं तो वो आपकी तरफ से कोई कड़े कदम नहीं हमारी तरफ से टोटल कड़े कदम है। हम उनको स्कूल में एंट्री नहीं कराते हैं उनके व्हीकल बाहर रहते हैं स्कूल में कोई ऐसी एंट्री नहीं है। ये आज से नहीं ये स्टार्टिंग से हमारे यहाँ है कि कोई भी बच्चा जो लाइसेंस नहीं है वो अंदर व्हीकल नहीं रखेगा स्कूल के अंदर एंटर नहीं करेगा। स्कूल के बच्चे जो आते हैं अंडर 18 रहते हैं तो अगर उनको गेट पे जो सिक्योरिटी के लिए मैं जो कोई भी पर्सन है खड़ा वो उनको रोकता है तो उनकी तरफ से बदमाशी भी दिखाई जाती है तो उसके लिए कई बार हमने भी नोटिस किया है कि वहाँ पे गेट कीपर जो रहते हैं उनके साथ कोई भी खड़ा नहीं होता। मेरी नर्स वहाँ खड़ी होती है मेरे ड्राइवर वहाँ पे खड़े होते हैं और मेरे सुपरवाइजर वहाँ पे खड़े होते हैं। जो स्टूडेंट है कहीं ना कहीं वो बदमाशी भी दिखाते हैं नहीं अब वो बच्चे हैं उनको समझाना हमारा काम है। एक्शन लेंगे उनके पेरेंट्स को हम बुलाते हैं उनके पेरेंट्स को गाइड करते हैं कि बच्चों को मॉरल वैल्यू सिखाइए। हम तो वैसे ही सिखाते हैं तो बच्चे बहुत ज़्यादा नहीं करते कभी कभी ऐसे कोई बच्चे करते हैं ऐसे कई पेरेंट्स भी जो गेट के आगे गाड़ी लगा करके अपने बच्चों को लेने जाते हैं आप उनके लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे आप उनको क्या कहना चाहेंगे? उनको टाइम टू टाइम हम मैसेज देते रहते हैं उनको बताते हैं कि एक तो अपना स्पीड लिमिट रखो और गेट के आगे अगर आप पार्क करते हो तो आपको ही नहीं आपके बच्चे को नहीं दूसरे बच्चे भी इफेक्टेड होंगे तो आपके बच्चे भी होंगे साथ में। जरा नवा कानून है वो मुताबिक 199A 199B जी जी सोध हुई है वो संबंध में असं स्कूलों के सैमीनार चलते पे से जिन्हों की बदौलत साढ़े अलेक्जेंडरा स्कूल के प्रिंसीपल मैम ने साड़ी पेरेंट्स नाल मीटिंग करवा के स्कूल प्रबंधकों नाल साड़ी मीटिंगा हो चुकी हैं और जिहड़ी पेरेंट्स नाल मीटिंग हुई है ये बड़ी लाहेवंद है कि बच्चों नूं ते अवेयर कर ही रहे हैं नाल उन्हां पेरेंट्स नूं कीता जावे। बहुत सारे लोग यही सवाल करते हैं कि पेरेंट्स का बड़ा वड्डा रोल है पेरेंट्स का भी रोल है स्कूल का भी रोल है साढ़े समाज का बड़ा वड्डा रोल है असी इनू किस्सा घटा सकते हैं लोगों नूं अवेयर करके जागरूक करके ये जिहड़ा कानून है ये मुताबिक जिहड़े बच्चे 18 साल तो घट देने वो 2-व्हीलर या 4-व्हीलर ना चलाउन ते
ਜਿਹੜੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਜ਼ਾ ਵਾ ਮੇਨਟੇਨ ਕੀਤੀ ਗਈ ਉਹ ਕੀ ਕੀਤੀ ਗਈ 25,000 ਰੁਪਇਆ ਜੁਰਮਾਨਾ ਵਾ ਔਰ 3 ਸਾਲ ਦੀ ਕੈਦ ਹੈ ਉਹਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਜਿਸਦਾ ਵਹੀਕਲ ਹੋਏਗਾ ਵਹੀਕਲ ਚਾਹੇ ਉਹ ਚਾਚੇ ਦਾ ਹੋਵੇ ਤਾਏ ਦਾ ਹੋਵੇ ਮਾਮੇ ਦਾ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਦੋਸਤ ਦਾ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਗਵਾਂਢੀ ਦਾ ਹੋਵੇ ਜਿਸਦਾ ਵੀ ਵਹੀਕਲ ਹੋਇਆ ਉਸ 'ਤੇ ਉਹ ਸਜ਼ਾ ਬਣਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਦਾਇਰੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਅਨੁਸ਼ਾਸਨ ਦੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਮੇਲ ਮਿਲਾਪ ਕਰਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਰੂਲ ਹੈ ਇਹ ਰੂਲ ਜਿਹੜੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨਾ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਣਾ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਸਿਰੇ ਚੜ੍ਹਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਆਪਾਂ ਸਹਿਯੋਗ ਕਰਨਾ ਵਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦਾ ਵੀ ਕਰਨਾ ਵਾ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦਾ ਵੀ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਗਵਾਂਢੀਆਂ ਦਾ ਵੀ ਕਰਨਾ ਆਂਢ ਗੁਆਂਢ ਵਿੱਚ ਮੁਹੱਲੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਚੱਲੀ ਜਾਂ ਲਹਿਰ ਚੱਲੇ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਵੇਅਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਮੌਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਘਟਾਈ ਜਾ ਸਕੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਫੋਕਸ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਰੇਜ਼ ਵੱਧ ਰਿਹਾ ਇਹ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਬਾਈਕਾਂ 'ਚ ਜਾਂ ਸਕੂਟਰਾਂ 'ਚ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲਾਂ 'ਚ ਗੱਡੀਆਂ 'ਚ ਉਹ ਘਟਾਇਆ ਜਾ ਸਕੇ ਸਰ ਅੱਜ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਕਿੰਨਾ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸਹਿਯੋਗ ਰਿਹਾ ਜੀ ਅੱਜ ਵੇਖੋ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੁਐਸਚਨ ਸਵਾਲ ਵੀ ਕੀਤੇ ਆ ਔਰ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਮੁਤਾਬਕ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਕੁਛ ਅਤੇ ਉਹ ਆਪ ਹੀ ਦੇ ਸਕਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਸਵਾਲ ਕੁਛ ਬਣਦੇ ਹੋਣਗੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਸੀਨੀਅਰ ਅਫਸਰਾਂ ਤੱਕ ਉਹ ਪਹੁੰਚਾਵਾਂਗੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਹੱਲ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਰਿਸਪੌਂਸ ਪੇਰੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਜੀ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਪੇਰੈਂਟਸ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ ਨੇ ਕੋਈ 2-4% ਲੋਕ ਹੀ ਹੋਣਗੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਵਹੀਕਲ ਦੇ ਕੇ ਅਤੇ ਉਸ ਦੀ ਜਾਨ ਦਾ ਖੌਅ ਬਣ ਰਹੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਉਸ ਬੱਚੇ ਦੀ ਜਾਨ ਸੇਫਟੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਸਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਰਗੇ ਬੱਚੇ ਆ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਆ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣਾ ਵਾ ਬਚਾਉਣਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਵੇਅਰ ਕਰਕੇ ਜਾਗਰੂਕ ਕਰਕੇ ਜੇ ਸਾਡੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਸਾਡਾ ਸਾਥ ਦੇਣਗੇ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ 80% ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੋਲਵ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੇ ਇਹੋ ਹੀ ਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹਨ ਗਏ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਨ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਨਾਬਾਲਗ ਜਿਹੜੇ 18 ਸਾਲ ਤੋਂ ਘੱਟ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਲਾਈਸੈਂਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਉਹ ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਲਾਈਸੈਂਸ ਬਣਾ ਲੈਣ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਛੋਟੇ ਲਰਨਿੰਗ ਲਾਈਸੈਂਸ ਬਣਨਾ 16 ਸਾਲ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 18 ਸਾਲ ਤੱਕ ਉਹ ਲਰਨਿੰਗ ਲਾਈਸੈਂਸ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਐਕਟਿਵਾ ਸਕੂਟਰ ਬਾਈਕ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੇ ਉਹ 'ਚ ਸਿਰਫ 50 CC ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬਾਈਕ ਉਹ ਚਲਾ ਸਕਦੇ ਆ ਸਰ ਪਹਿਲਾਂ ਕਾਫੀ ਸਖਤ ਕਾਨੂੰਨ ਜਿਹੜੇ ਚੁੱਕੇ ਗਏ ਆ ਪਰ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਵਾਰ ਵੀ ਅਮਲ ਕਰਨਗੇ ਲੋਕ ਕਾਨੂੰਨ ਜੀ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਲਰੇਡੀ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦੇ ਪਏ ਨੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨੂੰ ਹੁਣ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਸਾਡੀ ਮੌਤਾਂ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਪੀੜ੍ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਹਾਦਸੇ ਦਾ ਕਾਰਨ ਬਣੀ ਆ ਹਾਦਸੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀ ਆਪਣੀਆਂ ਮੌਤਾਂ ਗਵਾਸ ਆਪਣੇ ਮੌਤਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਜਿਹੜੀ ਵੱਧ ਹੋਈ ਆ ਉਸ ਮੌਤਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਨੂੰ ਘਟਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੀ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਵੀ ਚਿੰਤਤ ਨੇ ਇਸ ਗੱਲੋਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਦਿਨੋ ਦਿਨ ਵੱਡੇ ਆ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲਾਂ ਦਾ ਕਰੇਜ਼ ਵੱਧਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵੱਡੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਦਾ ਕਰੇਜ਼ ਵੱਧਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਹਨੂੰ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਠੱਲ ਪਏਗੀ ਸਮਾਜ ਸੇਵੀ ਸੰਸਥਾ ਭਾਰਤ ਵਿਕਾਸ ਪਰਿਸ਼ਦ ਜੀਰਾ ਦਾ ਇੱਕ ਵਫਦ ਪ੍ਰਧਾਨ ਅਨਿਲ ਬਜਾਜ ਉਪਪ੍ਰਧਾਨ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਬਿੱਟੂ ਵਿੱਚ ਸੰਸਥਾ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਜਗਦੀਪ ਸ਼ਰਮਾ ਔਰ ਗੁਰਬਖਸ਼ ਸਿੰਘ ਵਿੱਚ ਕੀ ਅਗਵਾਈ ਮੇਂ ਸ਼ਿਕਸ਼ਾ ਕੇ ਖੇਤਰ ਮੇਂ ਪੰਜਾਬ ਭਰ ਮੇਂ ਨਾਮ ਊਂਚਾ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਸ਼ਹੀਦ ਗੁਰਦਾਸ ਰਾਮ ਕੰਨਿਆ ਸੀਨੀਅਰ ਸੈਕੰਡਰੀ ਸਕੂਲ ਜੀਰਾ ਮੇਂ ਸਰਕਾਰ ਦੁਆਰਾ ਜੰਗਲ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਕੇ ਅਧੀਨ ਲਗਾਏ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਪੌਦੋਂ ਕੋ ਲਗਾਉਣੇ ਕੇ ਲੀਏ ਸਕੂਲ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਰਾਕੇਸ਼ ਸ਼ਰਮਾ ਸੇ ਮਿਲਾ ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਭਾਰਤ ਵਿਕਾਸ ਪਰਿਸ਼ਦ ਜੀਰਾ ਕੇ ਸਮੂਹ ਸਦੱਸਿਓ ਕੀ ਔਰ ਸੇ ਸਕੂਲ ਮੇਂ ਛਾਤਰਾਂ ਕੋ ਮਿਲ ਰਹੀ ਸੁਵਿਧਾਏਂ ਅਨੁਸ਼ਾਸਨ ਸ਼ਿਕਸ਼ਾ ਔਰ ਅਨਿਯ ਸਕੂਲੀ ਗਤੀਵਿਧੀਆਂ ਦੇਖ ਕਰ ਖੁਸ਼ੀ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤੀ ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਸੰਸਥਾ ਕੇ ਸਦੱਸਿਓ ਔਰ ਸਕੂਲ ਸਟਾਫ ਕੀ ਔਰ ਸੇ ਜੰਗਲ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਕੇ ਲੀਏ ਤਿਆਰ ਕੀ ਗਈ ਜਗ੍ਹਾ ਪਰ ਛਾਇਆਦਾਰ ਪੌਦੇ ਲਗਾ ਕਰ ਇਸ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਕੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀ ਗਈ ਇਸ ਮੌਕੇ ਪਰ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਰਾਕੇਸ਼ ਸ਼ਰਮਾ ਨੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਜਤਾਇਆ ਕਿ ਭਾਰਤ ਵਿਕਾਸ ਪਰਿਸ਼ਦ ਜੀਰਾ ਕੀ ਪੂਰੀ ਟੀਮ ਪਹਿਲੇ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸਕੂਲ ਮੇਂ ਜਗ੍ਹਾ ਸਮੇਂ ਸਮੇਂ ਪਰ ਆਪਣੀ ਗਤੀਵਿਧੀਆਂ ਜਾਰੀ ਰੱਖੇਗੀ ਔਰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਅਨੁਸਾਰ ਹਰ ਖੇਤਰ ਮੇਂ ਮਦਦ ਜਾਰੀ ਰੱਖੇਗੀ ਜੀਰਾ ਸੇ ਹਲਚਲ ਕੀ ਦੀ ਸਤੀਸ਼ ਵਿੱਚ ਕੀ ਰਿਪੋਰਟ ਸਿੱਧ ਸ਼ਕਤੀਪੀਠ ਸ਼੍ਰੀ ਦੇਵੀ ਤਲਾਬ ਮੰਦਿਰ ਕੇ ਪਾਵਨ ਦਰਬਾਰ ਮੇਂ ਸਪਤਾਹਿਕ ਭਜਨ ਸੰਧਿਆ ਕਾ ਆਯੋਜਨ ਕੀਆ ਗਿਆ ਜਿਸ ਮੇਂ ਬਾਲ ਵ ਯੁਵਕ ਐਕੋ ਨੇ ਮਾਂ ਭਗਵਤੀ ਕੀ ਮਹਿਮਾ ਕਾ ਗੁਣਗਾਨ ਕਰ ਉਪਸਥਿਤ ਭਕਤੋਂ ਕੋ ਝੂਮਨੇ ਪਰ ਵਿਵਸ਼ ਕਰ ਦਿਆ ਇਸ ਮੌਕੇ ਪਰ ਗਾਇਕ ਵਿਜੇ ਕੌੜਾ ਨੇ ਗਣੇਸ਼ ਵੰਦਨਾ ਕੋ ਗਾ ਕਰ ਇਸ ਭਜਨ ਸੰਧਿਆ ਕੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀ ਜਿਸ ਕੇ ਬਾਅਦ ਵੀਨੂ ਸਹਿਗਲ ਗੋਪਾਲ ਪਾਂਡੇ ਬਿਨੀ ਸਵਰੀਓ ਚੰਦਰ ਕਨੇਜਾ ਡੋਲੀ ਰਾਜੇਸ਼ ਸ਼ਰਮਾ ਔਰ ਮੀਨਾਕਸ਼ੀ ਨੇ ਮਾਂ ਭਗਵਤੀ ਕੀ ਮਹਿਮਾ ਕਾ ਗੁਣਗਾਨ ਕਰ ਉਪਸਥਿਤ ਭਕਤੋਂ ਕੋ ਮੰਤਰ ਮੁਗਧ ਕੀਆ ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਕੋਸ਼ਾਧਿਅਕਸ਼ ਪਵਿੰਦਰ ਬਹਿਲ ਮੰਚ ਸੰਚਾਲਕ ਬਲਦੇਵ ਆਨੰਦ ਔਰ ਅਮਨ ਸ਼ਰਮਾ ਨੇ ਆਈ ਹੋਈ ਭਜਨ ਮੰਡੀਆਂ ਕੋ ਮਾਂ ਕੀ ਚੁਨਰੀ ਦੇ ਕਰ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਆ ਜਲੰਧਰ ਸੇ ਹਲਚਲ ਕੇ ਲਈ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਸੁਦੇਸ਼ ਭਗਤ ਕੀ ਰਿਪੋਰਟ ਪੂਰੀ ਕਰ ਮਾ ਮਨ ਕੀ ਮੁਰਾਦ ਪੂਰੀ ਕਰ
We'll be right back.
ਪਹਾੜਾਂ ਵਾਲੀਏ ਅਸਾਂ ਲਾਈਏ ਤੇ ਦਸਾਂਗੇ ਨਿਭਾ ਕੇ।
भगवान की जय। बहुत ही सुंदर संकीर्तन तो आओ सुनते हाँ माँ के इस बच्चे को माँ के चरणा उन्होंने बेनती आ जाओ पर इधर आजा दादी ओ
रजनी मल्होत्रा जो कि अपनी सांसारिक यात्रा पूर्ण कर प्रभु चरणों में जावी रजे हैं, उनकी आत्मिक शांति हेतु श्रद्धांजलि सभा का आयोजन महालक्ष्मी मंदिर जेड रोड जालंधर में किया गया। इस मौके पर पंडितों द्वारा श्री गरुड़ पुराण जी की कथा का भोग डालकर स्वर्गीय रजनी मल्होत्रा की आत्मिक शांति हेतु प्रार्थना की गई। इस अवसर पर पति अश्विनी मल्होत्रा, सुधा, योगेश मल्होत्रा सहित शहर के राजनीतिक, व्यापारिक, धार्मिक एवं सामाजिक वर्ग से जुड़े लोगों ने पहुंचकर स्वर्गीय रजनी मल्होत्रा को भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित की। पंडित जी वापस तोड़ पाए, अजय कुछ कदम तुरे ने की देखते ने सामने उन्हां दा ओही मित्र जिदी जीभ भी वड्डी गई ते जड़ा लंगड़ा भी सी। पंडित जी दा पिछले पिंड तो ही पीछा करदे करदे बड़े तिखी कदमी तुरे आ रहा है, ज्यादा देर उहदे कोल तुरिया नहीं सी जांदा, क्यों? लत्तू लंगड़ा सी, आवाज ओदे कोलो मारी नहीं सी जा रही, क्यों? क्योंकि ओदी जीभ वड्डी गई सी। पंडित जी नूं वेख्या बड़े तिखी कदमी पंडित जी दे कोल पहुंचया, जिद्दां ही पंडित जी दे कोल पहुंचया ज्यादा तेज तुरन दे कारण ओदे दिल दी धड़कन वध गई, ओनूं दिल दा दौरा पिया ते हजे पंडित जी दे कोल ही पहुंचया ते उत्थे ही डिग पिया ते ओदे प्राण निकल गए। पंडित जी ने जदों देखिया ते बड़े हैरान हो गए, कमाल है भाई, ये तो सचमुच दा जमदूत निकलिया, मैं तो झूठा समझिया सी, ये तो सचमुच दा जमदूत निकलिया, इहने जो किया ओही होया, इहने किहा तुहानूं मिलदे आ ओहदे प्राण निकलणे ने, ते जिद्दां ही ओह मेरे कोल आया नाल ही ओहदे प्राण निकल गए। पंडित जी कहिंदे भाई गल इक पुछणी तेरे कोलों, मन गया मैं कि तू जमदूत है पर तेरे कोलों इक गल पुछणी है, कहिंदा पुछो महाराज। ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੰਕਾ ਸੀ ਕਿ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਸੱਚਮੁੱਚ ਜਮਦੂਤ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਪਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਬਚਿਆ। MS ਸ਼ਿਪ ਸਵਿਚ ਗੇਅਰ ਕੇ ਮਾਲਿਕ ਕਮਲ ਸ਼ਰਮਾ ਕਾ ਆਕਸਮਿਕ ਨਿਧਨ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ, ਜਿਨਕਾ ਅੰਤਿਮ ਸੰਸਕਾਰ ਜਲੰਧਰ ਕੇ ਕਿਸ਼ਨਪੁਰਾ ਸਥਿਤ ਸ਼ਮਸ਼ਾਨ ਘਾਟ ਮੇ ਕੀਆ ਗਿਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਪਰ ਪੂਰਵ CPS KD ਭੰਡਾਰੀ ਏਵਮ ਪਰਿਵਾਰਿਕ ਸਦਸਿਓ ਸਹਿਤ ਸ਼ਹਿਰ ਕੇ ਰਾਜਨੀਤਿਕ, ਸਮਾਜਿਕ ਔਰ ਧਾਰਮਿਕ ਵਰਗ ਸੇ ਜੁੜੇ ਲੋਗੋ ਨੇ ਪਹੁੰਚ ਕਰ ਸਵਰਗੀ ਕਮਲ ਸ਼ਰਮਾ ਕੋ ਨਮ ਆਖੋ ਸੇ ਅੰਤਿਮ ਵਿਦਾਈ ਦੀ। और अब अंत में हलचल की गतिविधियों पर एक नजर फिर से। तरनतारन के पट्टी में दिन दिहाड़े पैसों के लेन देन को लेकर निहंग सिंह बानी में आए निहंगों ने 3 लोगों पर तेजधार हथियारों से किया हमला, 1 की मौत, 2 गंभीर घायल। जालंधर कमिश्नरेट पुलिस ने एक महिला की हुई हत्या के मामले को सुलझाया, आरोपी सौतेले भाई को किया गिरफ्तार। फिरोजपुर में जम्मू तवी एक्सप्रेस ट्रेन में बम की खबर मिलने से मचा हड़कंप, पुलिस व GRP ने स्टेशन पर रोककर चलाया सर्च अभियान। इसके साथ ही अब तक की गतिविधियां समाप्त होती हैं और ताजा जानकारी के लिए देखते रहिए हलचल।